વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી ચેનલમાં નવા હોય તો મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો વિડિયો લાઇક કરો શેર કરો અને બેલ નોટિફિકેશન આઈકોન ઓન કરો જેથી આગળના દરેક નવા વિડીયોની નોટિફિકેશન તમારા મોબાઈલની સ્ક્રીન પર મળી શકે અને જો વિદ્યાર્થી મિત્રો તમે નવા વિડીયોની લિંક તમારા વોટ્સઅપમાં મેળવવા ઈચ્છતા હોય તો નીચે આપેલા મારા વોટ્સઅપ ગ્રુપમાં જરૂરથી જોડાવો જેની લિંક આ વિડિયોના ડિસ્ક્રિપ્શનની અંદર આપેલી છે જેમાં આપને નવા નવા વિડીયોની લિંકો મળતી રહેશે તો ચાલો વિદ્યાર્થી મિત્રો શરૂ કરીએ ધોરણ આઠ વિષય છે હિન્દી ગલા સ્વાધ્ય પોથીમાં પાઠ છઠ્ઠો ભરત પેલો પ્રશ્ન નિમ્નલિખિત પ્રત્યેક પ્રશ્ન કે ઉત્તર કે લઈએ દિય ગયે વિકલ્પો મેં સહી વિકલ્પ ચુનકર ઉસકા ક્રમ અક્ષર પ્રશ્ન કે સામે દિયે ગયે બોક્સ મેં લિખીએ પેલો પ્રશ્ન सर्वदमन के के मुक्की दमक अग्नि के समान थी जवाब ऑप्शन बी बीजो प्रश्न मेनका कौन थी तो जवाब ऑप्शन सी अप्सरा, प्रश्न पहली तपस्वी का नाम क्या था सुव्रता जवाब मासे ऑप्शन डी चौथो प्रश्न महर्षि कश्यप के पिता का नाम मरीची था जवाब मासे ऑप्शन बी प्रश्न नंबर बे कोष्टक में से उचित शब्द चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए पहली तेरा नाम ऋषियों ने सर्वदमन रखा है सो ठीक है है बीजो क्या कारण है कि मेरा स्नेह इस बालक की ओर उमड़ा सा आता है त्रिजो हथेली की शोभा प्राय कमल को भी लज्जित कर रही है चौथो तु, तुमने तपवन के विरुद्ध यह आचरण क्यों सीखा है पांचवो इस रक्षाबंधन का नाम अपराजित है त्यार पछी प्रश्न त्रण सही वाक्यांश चुनकर विधानों को पूर्ण कीजिए पहलू वाक्य दुष्यंत ने सर्वदमन को ऋषि कुमार समझ लिया क्योंकि उन्होंने सर्वदमन को ऋषि के आश्रम में देखा था बीज वाक्य तपस्वन तपस्विनी ने दुष्यंत को शकुंतला के पति का नाम नहीं बताया क्योंकि जवाब माओ से ऑप्शन का उसने बिना किसी अपराध के पत्नी को छोड़ दिया था त्रीज वाक्य तपस्विनी घबरा गई क्योंकि उस बालक की बाह से रक्षाबंधन कहीं गिर गया था प्रश्न नंबर चार निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक-एक वाक्य में लिखिए पहला प्रश्न सर्वदमन क्या करना चाहता था जवाब सर्वदमन सिंह सावक के दांत गिनना चाहता था बीजो प्रश्न तपस्विनी ने के अनुसार बालक का सर्वदमन नाम सार्थक क्यों था क्योंकि वह वन के प्राणियों के बच्चों से निर्भीक होकर खेलता था तीजो तो प्रश्न दुष्यंत ने सर्वदमन के बारे में क्या अनुमान लगाया यह बालक अवश्य किसी तेजस्वी वीर का पुत्र है चौथा प्रश्न दुष्यंत सर्व दमन की हथेली को देखकर क्यों चकित रह गए क्योंकि उसमें चक्रवर्तियों के लक्षण थे और कमल के समान सुंदर थे पांचवा प्रश्न दुष्यंत अपनी तुलना प्यासे हिरण से क्यों करते हैं क्योंकि जैसे मृग तृष्णा प्यासे हिरण को व्याकुल करती है वैसे ही शकुंतला उसकी पत्नी ही है या अन्य स्त्री यह बात को व्याकुल कर रही है छठो प्रश्न बालक को रक्षाबंधन किसने दिया था बालक को रक्षाबंधन महात्मा मरीची के पुत्र कश्यप ने दिया था सातवा प्रश्न रक्षाबंधन के साथ न बनने पर दुष्यंत क्या अनुभव करते हैं जवाब रक्षा बंधन के साफ न बनने पर दुष्यंत अपना मनोरथ पूर्ण होने के आनंद का अनुभव करते हैं प्रश्न नंबर पांच निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो तीन वाक्यों में लिखिए ऋषियों ने बालक का नाम सर्व क्यों रखा जवाब बालक वन के पशुओं के बच्चों के साथ निडर होकर खेलता था उसके इसी साहसी और निर्भीक स्वभाव के कारण ऋषियों ने उसका नाम सर्वदमन रखा था बीजो प्रश्न दुष्यंत बालक के प्रति आकृष्ट क्यों रहे थे बालक स्वस्थ सुंदर निर्भीक तथा हठीला था उसकी इन्हीं विशेषताओं पर मुग्ध होकर दुष्यंत उसके प्रति आकृष्ट हो रहे थे तीजो प्रश्न दुष्यंत ने पूर्ववंशीय जीवन की कौन सी दो रीतियां बताई वे युवावस्था में महलों में रहकर पृथ्वी की रक्षा और पालन करते थे वृतावस्था में वे तपस्वियों के आश्रम में वृक्षों के नीचे कुटी बनाकर रहते हैं चौथा प्रश्न दुष्यंत क्या जानने के लिए व्याकुल है दुष्यंत को मालूम हो गया है कि बालक सर्वदमन की मां का नाम शकुंतला है अब वे यह जानने के लिए व्याकुल है कि क्या यह शकुंतला उनकी पत्नी है जिसका उन्होंने त्याग कर दिया था त्यार પછી प्रश्न नंबर 6 निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए पहला प्रश्न दुष्यंत को कैसे पता चला कि सर्वदमन पुरूवंशी बालक है सर्वदमन तपस्विनी के कहने से सिंहआवक को छोड़ नहीं रहा था तब तपस्विनी ने दुष्यंत से कहा कि अब तुम्हारे सिंहआवक को इसके हाथ से छुड़ाओ दुष्यंत के कहने पर सर्वदमन ने सिंहआवक को छोड़ दिया यह देखकर तपस्विनी को बहुत आश्चर्य हुआ दुष्यंत ने उसके आश्चर्य का कारण पूछा तब तपस्विनी ने कारण बताते हुए कहा कि इस बालक की सूरत तुम्हारी सूरत से बहुत मिलती जुलती है और यह बालक तुम्हें जानता नहीं फिर भी तुम्हारा कहना मान गया इस प्रकार दुष्यंत को पता चला कि सर्वदमन दमन बालक है बीजो प्रश्न सर्व दमन के व्यवहारों को देखकर दुष्यंत के मन में कौन कौन से विचार आते थे सर्वदमन का साहस, और देखकर दुष्यंत बहुत आनंदित होते हैं उनके मन में सर्व दमन के प्रति प्रेम उमड़ आता है सर्व दमन के मुख पर अग्नि जैसी दमक देखकर उन्हें आश्चर्य होता है उन्हें लगता है कि यह निश्चय की निश्चय ही किसी तेजस्वी वीर का पुत्र है बालक के हाथ में चक्रवर्तियों जैसे लक्षण थे और उसकी कमल जैसी हथेली देखकर वे आनंद और आश्चर्य में डूब जाते इसी प्रकार सर्वदमन के व्यवहारों को देखकर दुष्यंत के मन में ऐसे विचार आते थे त्रीजो प्रश्न दुष्यंत को ऐसा कब लगता है कि उनका मनोरथ पूरा हुआ जवाब बालक सर्वदमन की दाई बाई में एक रक्षा का धागा बंधा हुआ था इस रक्षाबंधन का नाम अपराजित था शावक के साथ खेलते समय वह धागा बालक की बाह से नीचे गिर गया था दुष्यंत जब उसे उठाने लगे तो नियों ने नियों ने उन्हें रोककर, रोका फिर भी उन्होंने उसे उठा लिया तपस्विनियो को आश्चर्यचकित देखकर दुष्यंत ने उसका कारण पूछा तपस्विनियो ने कहा यदि यह धागा जमीन पर गिर जाए तो उसे बालक के माता पिता के सिवाय दूसरा कोई नहीं उठा सकता अगर कोई उठा ले तो यह सांप बनकर उसे लेता है दस लेता है। ऐसा अनेक बार हो चुका था परंतु धागा उठाने पर दुष्यंत को कुछ नहीं हुआ इसलिए यह सिद्ध हो गया कि उनका मनोरथ पूरा हुआ त्यार पे प्रश्न नंबर चार भर एकांक के आधार पर बालक सर्वदमन के की विशेषताओं का वर्णन कीजिए। सर्वदमन सुंदर स्वस्थ और आकर्षक बालक था। उसका मुख अग्नि के समान दमक रहा है उसका साहसी और निर्भय स्वभाव देखकर आश्चर्य होता है सिंह सावक के साथ खेलने में वह जरा भी नहीं डरता सावक की माँ सिंह का भी उसे भय नहीं है वह इतना हठी है कि तपस्वीनियों के समझाने का उस पर कोई असर नहीं होता उसके हाथ में चक्रवर्ती सम्राट के लक्षण हैं, उसे खिलौनों से स्वाभाविक लगाव है प्रश्न नंबर पांच निम्नलिखित पात्रों का परिचय दीजिए दुष्यंत तो चलो जो तेनावी से राजा दुष्यंत कोमल हृदय के व्यक्ति है बालक सर्वदमन की बाल चेष्टाएं उन्हें मुक्त कर देती है उसके प्रति राजा के मन में स्नेह उमड़ने लगता है वे सोचते हैं कि यह उनका पुत्र होता तो कितना अच्छा होता फिर ऐसी घटनाएं जिनसे सिद्ध हो जाता है कि बालक सर्वदमन उन्हीं का पुत्र है तब दुष्यंत के आनंद की सीमा नहीं रहती, उनका हृदय वात्सल्य से भर जाता है बीजू सर्वदमन तेम विषय जो ये, सर्वदमन असाधारण बालक है आश्रम की तपस्वीन उसे सिंसावक को छोड़ देने के लिए समझाती है पर वह उनके बात नहीं मानता दुष्यंत से वह जरा भी परिचित नहीं है फिर भी वह उनके कहने पर सिंसावक को छोड़ देता है अपराजित नामक रक्षा सूत्र भी प्रमाणित कर देता है कि सर्वदमन दुष्यंत का ही पुत्र है इस प्रकार पिता और पुत्र दोनों एक दूसरे से अनजान हैं, फिर भी उन्हें फिर भी उसके बीच બાત અનસુની કરના વાક્ય પિતાજી બાત બેટે ને કાન પર નહીં ધરી બીજું છે ધોખા ખાજાના તેનો અર્થ હશે મૂર્ખ બનના વાક્ય ભોલે ભાલે પિત્તલ કો સોના સમજ કર્ય ઢીઠ જીદ્દી નાહર શેર વૃતાંત વર્ણન અને ઓઠ તો તેનો પર્યાય વાચી શબ્દ થશે આઠ પ્રશ્ન નંબર નવ નિમ્ન લિખિત વિશેષણ મેં વિશેષણ પ્રકાર બતાઈએ પેલું વાક્ય છે સુરત ઐતિહાસિક નગર હે તો આ પેલા વાક્યમાં વિશેષણ થશે ઐતિહાસિક તેમનો પ્રકાર ગુણવાચક જે અહીં છે બીજું વાક્ય પરિશ્રમી છાત્ર અસફલ નહીં હોતા વિશેષણ પરિશ્રમી પ્રકાર ગુણવાચક વિશેષણ ત્રીજું વાક્ય છે તેમાં વિશેષણ દો લિટર પ્રકાર પરિણામ વાચક વિશેષણ ચોથું વાક્ય પાંચમું વાક્ય છે વે લડકે ખેલ રહે હે વિશેષણ થશે વે તેમનો પ્રકાર થશે સાર્વનામિક વિશેષણ ત્યાર પછી છઠ્ઠું વાક્ય તો તેમાં વિશેષણ થશે થોડી

અને તેમનો પ્રકાર સંખ્યાવાચક વિશેષણ પ્રશ્ન નંબર દસ નિમ્ન લખિત વિશેષણો વાક્ય મેં પ્રયોગ ચાલો જોઈએ પેલું વિશેષણ છે સુંદર તો તેમના ત્રણ પ્રકારના અલગ અલગ પ્રકારના વાક્ય બનાવ્યા છે તે જોઈએ મલ્લિકા સુંદર લડકી હે નિધિ મલ્લિકા સે સુંદર લડકી હે અને નિધિ સબસે સુંદર લડકી હે ત્યાર પછી વિશેષણ મહેનતી તેમના ત્રણ વાક્ય આર્ય મહેનતી લડકા હે आर्य जियान से मेहनती लड़का है आर्य कक्षा में सबसे मेहनती लड़का है त्यार पी विशेषण चालक तेमना वाक्य मोना चालक लड़की है मोना सोना से चालक लड़की है मोना कक्षा में सबसे चालक लड़की है त्यार पी प्रश्न नंबर अग्यार निम्नलिखित शब्दों का लिंग परिवर्तन कीजिए तो चलो जो हिरन हिरनी शिक्षक शिक्षिका सम्राट सम्राटनी છાત્ર છાત્રા દાસ દાસી મોર મોરની મજદૂર મજદૂરની પૂજારી પૂજારીન પડોશી પડોશન ગુરુ ગુરુઆઈન બુઠા બુઢિયા નાયક નાયિકા વિદ્યાર્થી મિત્રો અહીં આપણે ધોરણ આઠ વિષય છે હિન્દી તેમાં ગલા સ્વતી પોમાં પાઠ છ તેમના પ્રશ્નોને જવાબોનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન પૂરું કરીએ છીએ પાઠ સાતના પ્રશ્નો અને જવાબોનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન મેળવવા માટે મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી મળીશું પાઠ સાતની અંદર ત્યાં સુધી આવજો